हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। भाई क्या बना रहे हैं सुबह सुबह? आलू के पराठे। हफ्ते में एक दो बार तो पराठे चलते हैं। कभी आलू का पराठा, पनीर का पराठा, प्याज का पराठा। कभी चटनी, कभी रायता, कभी सब्जी। तरह तरह के मतलब जो खाना है हमारा, ये नहीं कि एक ही खाना, कुछ ही खाने के पीछे लगे रहो। हर तरह का खाना हमें खाना चाहिए। हर एक प्रकार की सब्जी खानी चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियों का भी सेवन हमें करते रहना चाहिए। वीक में एक बार तो पक्का बनानी चाहिए, दो बार हो जाए तो मोस्ट वेलकम, बिल्कुल बहुत ही अच्छा रहेगा। देखो, शरीर अगर स्वस्थ है तो सब कुछ है, वरना तो आप जानते हो हम किसी भी चीज का आनंद नहीं उठा सकते। किसी कोई भी मतलब फंक्शन है, पार्टी है, जिंदगी को जीने का आनंद, खाने पीने का आनंद, घूमने फिरने का, कुछ भी नहीं उठा पाते अगर हम बीमार रहते हैं, कोई दिक्कत है, परेशानी है। तो हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि भाई परेशानियों से बचा जाए, बीमारियों से बचा जाए। वो कैसे बचा जाएगा? हेल्दी खान पान से। अनहेल्दी खान पान छोड़ो, जंक फूड खाना अवॉइड करो। हाँ, जंक फूड कभी कभार एक दो महीने में थोड़ा बहुत ले लो, लेकिन रूटीन में मत शामिल करो। जंक फूड है जो, वो रूटीन में नहीं। और हो सके तो अपने घर पे ही बना के खाओ। बाहर का तो बिल्कुल भी हमें नहीं यूज करना चाहिए। वो बस कहीं बाहर हैं, भूखे मर रहे हैं, इमरजेंसी है तो ले लिया। वरना हमें अगर ये पता होना कि हमें बाहर निकलना है, घूमने जाना है या कहीं और जाना है, किसी कामवश जाना है, तो हमें ना खाना पहले ही बना लेना चाहिए घर पे, सफर के लिए भी, कि हम हेल्दी खाना सफर में भी खा सकें। वो फिनिश हो जाए, ज्यादा टाइम लग जाए, ना बचे, भूख लगी है ले लिया कभी कभार, वो होता है अलग, वो चल जाता है। लेकिन ये नहीं जानबूझकर कम बनाओ या फिर ना बनाओ, ऐसे ही निकल लो, ऐसे नहीं चलने वाला भी। तो मैं तो घर पर ही बनाने की कोशिश करती हूँ मोस्टली। सुबह सुबह जैसे जो रात को चने हम भिगो दें, काले चने, वो भी हम खा सकते हैं जैसे सुबह सुबह। और अभी पराठा मेरा बनकर रेडी हो जाएगा। नहा लिए? ठीक है, पराठा बन जाएगा अभी थोड़ी देर में। बन गए पराठे? वाह, ये पराठे के अंदर जितना ज्यादा भरा जाए ना आलू, उतने ही ज्यादा अच्छे लगते हैं। आलू क्या, जो भी हमने मिक्सचर बना रखा है, जिस चीज के भी पराठे हैं, इसे खूब ज्यादा भरने में ज्यादा अच्छे लगते हैं। आज तो खैर इतना नहीं है आलू मेरे पास, क्योंकि कुछ आलू की मैंने चटनी बना ली है। आलू की चटनी बहुत अच्छी लगती है। नहीं, इस आलू की चटनी के साथ तो भूख ना भी हो ना तो भी रोटी खाई जाती है, और एक दो रोटी ज्यादा ही खा के उठते हैं हम तो। हमें तो बहुत अच्छी लगती है अभी।
वो कहते हैं ना पनीर बना है, बड़े खुश होते हैं, भैया आज तो पनीर बना है। लेकिन आलू की चटनी बनी है तो पनीर से भी ज्यादा खुश होते हैं। इतनी यम्मी और टेस्टी लगती है ना। लस्सी छान रखी है क्या? छाननी है। ले लो अपना पराठा। आज तो ये दलिया भी भूनना है मेरे को। अभी गर्मी आ गई ना, तो दलिया खिचड़ी चलता रहेगा शाम को मोस्टली। दलिए में जैसे दाल है ना, चने की दाल भी हम डाल सकते हैं, पहले भिगो दो या उसमें पहले सीटी मरवा लो या पहले उबलने के लिए डाल दो। लेकिन मूंग की दाल, हल्के से चावल और दलिए को भूनकर, भुना हुआ दलिया ये भून कर रख ले तो ये वैसे ही काम आ जाता है, खराब भी नहीं होता। तो ये हल्का खाना चलता है गर्मियों में शाम को। 1-2 दिन छोड़ के शाम को दलिया चलेगा। ये लो भी खाना। पराठा बन गया है, खा लो खा लो। ओके। घी लगाना है नहीं लगाना पराठे पे? ये है वही दलिया, ये भूनने वाली हूँ आज मैं दिन में। दिखाऊंगी कितना भूनूंगी, कैसे भूनूंगी इसको और किस तरह से इसको रखूंगी। सेफ रहेगा ये कुछ दिनों के लिए, बल्कि महीनों के लिए दिनों के लिए नहीं, महीनों चल जाता है ऐसे भून कर अगर हम रखते हैं तो। ये से पलटे से जब हम पलटते हैं ना पराठे वगैरह को, मैं मानती हूँ पूड़े को चिल्ले को तो पलटते हैं हम, अगर पराठे को भी ऐसे पलटे ना तो ये टूटता कम है। चिमटे से क्या होता है, कई बार टूट जाता है। क्यों, इसमें जैसे मसाला है ये जो बना रखा है, ये ज्यादा भरती हूँ मैं, कम नहीं भरती, तो वो टूटने की संभावना ज्यादा हो जाती है। अगर कम भरे ना तो फिर चल जाता है, फिर हम चिमटे से भी पलट सकते हैं रोटी की तरह, क्योंकि कुछ लोग ये मसाला बहुत ही कम भरते हैं। तो पूड़े और चिल्ले की तरह, बेसन का चिल्ला, सूजी का चिल्ला, जैसे पूड़ा गुड़ का, आटे का पूड़ा गुड़ का, गुड़ में बनता है जो मीठे वाला, जो कई बार मोस्टली हम बनाते हैं। बारिश होती है तो बनाते ही बनाते हैं, बच्चे बड़ा खुश होकर खाते हैं। आप भी बनाते हो क्या, जरूर बताना। गुड़ का बनाते हो, खांड का बनाते हो, बूरा का बनाते हो, चीनी का बनाते हो? भाई गुड़ या शक्कर का हेल्दी रहेगा, शुगर को तो हमें बिल्कुल अवॉइड ही कर देना चाहिए। और मेरे पराठे बनकर रेडी हो गए हैं, चलो हम खा लेते हैं, आप भी आ जाइए। मिलते हैं जब नेक्स्ट व्लॉग में। दलिया भूनूंगी या कुछ और करूंगी, अगला रूटीन मैं बताऊंगी, शेयर करूंगी जरूर आप लोगों के साथ। थैंक यू सो मच, बाय।